अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं ज़ेक टीवी में हूँ दादा लोहर। क्योंकि दुनिया भर की तरह कराची शहर में भी मुहर्रमुल हराम अकीदत एहतराम से मनाया जा रहा है। अगर कराची शहर के हवाले से थोड़ी अगर हम उसकी तारीख पे नज़र डालेंगे कि कराची शहर में मुहर्रमुल हराम कैसे मनाया जाता है। 9 और 10 मुहर्रम ये बहुत अकीदत एहतराम से मनाया जाता है। पूरा महीना देखा जाए तो वो योम आशूरा अकीदत व एहतराम से मनाया जा रहा है। कराची शहर के मुख्तलिफ मकामात पे जो है काफ़ी हर एरियाज़ में सबिलें लगाई गई हैं। शुहदा की याद में योम आशूरा से योम असर तक नौजवान और जो है बच्चे और ख़वातीन शुहदा की याद में मजलिस, जुलूस और मातम की रैलियाँ निकाल रही हैं और उनको अकीदत एहतराम से वो जो है शार और जो है अशार पढ़ रही हैं और उन्होंने अलम शबिया भी उठाए हुए हैं शुहदा की याद में। शहरी कराची में मुख्तलिफ मकामात पे जो है अज़ादारी का सिलसिला भी इस वक्त जारी है। कराची शहर में जो है 7, 8 और 9 और 10 मुहर्रम से जो है मरकज़ी जुलूस निकाला जाता है। एम जिना रोड से होता हुआ वो मुख्तलिफ गुजरगाहों से तिब्बत सेंटर सदर से होता हुआ जो है गुजरता है और जो इख्तिताम पजीर होता है अपना रूट्स लेके। तो ये जो शुहदा करबला के जो अजीम लाजवाल कुर्बानी है, ये हमारे लिए एक लाजवाल एक मिसाल है। क्योंकि गमे हुसैन को रखने के लिए किसी फ़िरके की ज़रूरत नहीं है, बल्कि एक इंसानियत का होना ज़रूरी है। शहर कराची में पहले अगर माजी की बात की जाए तो मिली वहदत यानी अहले सुन्नत होते थे, तो जो गुजरगाहों से मरकज़ी जुलूस और जो है निकलती थी, रैलियाँ निकलती थी, मतलब जो है नौजवान और जो ख़वातीन जाते थे, तो उनमें वो माजी में सबीलें बांटा करते थे, न्याज वगैरह जो है दिया करते थे। लेकिन अब ये कम जो हमें दिखाई दे रहा है। पाकिस्तान मिली वहदत में ये एक आला मिसाल नमूना कायम है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की याद में। यूँ तो पूरी दुनिया में जो है अकीदत एहतराम से मनाया जाता है, लेकिन जो मुहर्रमुल हराम के जो 10 दिन हैं ये पुरजोश शुहदा को जो है अकीदत का इजहार किया जाता है। उसी लिए मैं एक शेर पढ़ना चाहूँगी। तो मेरे गाजी का नारा क्या था कि मैं हैदर करार के साए में पला, कि मैं हैदर करार के साए में पला, ये तो फातिमा ज़हरा की दुआओं का असर हूँ, मैं तो फातिमा ज़हरा की दुआओं का असर हूँ, मेरा नाम अब्बास अलमदार है, मैं अलमदार वफ़ा हूँ। यानी ये जो पूरी अगर हम बात करें कि ये क्योंकि एक लाजवाल कुर्बानी है शुहदा की, हज़रत इमाम अलैहिस्सलाम की, ये कुर्बानी हम पूरी दुनिया क़यामत तक नहीं भूलेंगे। इस मिसाल कुर्बानी से हमें क्या सबक मिलता है? एक शुजाअत का, एक बहादुरी का और एक लाजवाल मिसाल है जो हम चाहे दुनिया में किसी भी फ़िरके वारियत का हो, लेकिन उसको दुख समझना और उसको एक अकीदत पेश करना, उसके गम में शरीक होना, ये किसी भी फ़िरके वारियत का नहीं है। बस हमें मुसलमान होना चाहिए, हमें एक सच्चे मुसलमान होने की चाहिए। क्योंकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अगर चाहते कि वो तो प्यासे नहीं थे पानी के, अगर वो सिर्फ़ एक जो है लगा दे, लेकिन उनके लिए क्या कायम करना था? उनके लिए अपने दुनिया में मिसाल कायम करनी थी। और जो है देखते हैं कि अब देखा जा रहा है कि माहौल पूरी कराची में एक जो है मरकज़ कायम किए गए हैं। हर कराची के जो एरियाज़ हैं, मलीर में देखेंगे आपके पूरा मलीर जो है वो ब्लॉक करके रखते हैं और अपनी जो है शेर व तशबिया और मजालिस का जो है अभी भी सिलसिला जारी है। तो ये डेली बेसिस पे हो रहा है। उसमें बहुत सारे ज़ायरीन, बच्चे, ख़वातीन, बूढ़े, जवान, बहुत से ज़ायरीन उसमें शिरकत करते हैं। तो ये गमे हुसैन जो है हमें कभी भी नहीं भूलेंगे, क्योंकि ये हमारे लिए एक लाजवाल कुर्बानी हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की है, जो हम क़यामत तक इसको याद रखेंगे। फिर मिलते हैं किसी अनदर टॉपिक के साथ। तब तक अपनी होस्ट दादा लोहर को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।